जी आ गया हमारा एक पार्सल, और पार्सल है मेरे नाम का। मंगवाया है अपने इस कंप्यूटर को मॉडिफाई करने के लिए फ़ैन। बहुत सारा सामान हमने मंगवाया हुआ है, फ़िलहाल सबसे पहले यही आया है, तो इसी करते हम आपके सामने अभी अनबॉक्सिंग। ये रहा हमारा इट्स ए नाइफ। इस तरह से हमारी पैकिंग की गई है पेपर की। ये रहा हमारा बिल। तो इसमें से हमारे निकले हैं जो 3 फ़ैन, 3 का ये मैंने किसी काम का नहीं। जी है हमारे RGB फ़ैन, अल्ट्रा लाइटनिंग दिखेगा जब भी चलेगा। तो सर साइज़ है वो 120x120x25 mm का है, और उसकी जो स्पीड है वो 1000 RPM के आसपास है। तो ये उसकी नॉइज़ आएगी वो इन्होंने दी हुई है 22 dB। 30,000 घंटे बताया हुआ है कि इसकी जो लाइफ टाइम है, चलने का जो इसकी लाइफ है कब तक ये चलेगी। तो टर्मिनल है 3 पीस, और 2510 4 पीस का मॉडल है। 3 पिन बता रहे हैं, होगी देखते हैं इसमें क्या है। ज़्यादा तो मुझे अभी इसका पता नहीं है, बस अभी इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते हैं। इसकी पन्नी थोड़ी स्ट्रॉन्ग लगाई हुई इन्होंने, और इसी तरह हमारे पास एक ये पड़ा हुआ है, और ये 2, और ये हमारा 3, और ये हमारा किसी काम का नहीं। तो चेकआउट कर लो एक बार आप। ये है इसका 4 पिन कनेक्टर, लेकिन 2 काम के, 2 काम के नहीं है। और हमें लग रहा है कि इन्होंने हमें मेल और फीमेल दोनों साथ में दिए हुए हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो। और इस तरह से ये हमारे फ़ैन है। साइज़ तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये मेरे हाथ का साइज़ है, तो इतना आ रहा है ये। ऑलमोस्ट 6-7 इंच का फ़ैन है ये। तो इसको हम पीसी में लगाएंगे, और ये वर्क ऐसे करेगा, ऐसे करेगा, वो तो लगने के बाद चलेगा। RGB, और मुझे लगता है कि लाइट इसके साइडों पे है शायद लाइट। बस आपको जब ये हमारे अनबॉक्सिंग हो गई है, ऐसा व्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। आए हुए हैं एक ही पीस में जाएंगे, इसमें भी हमें स्क्रीन मोड मिले हैं ये वाले। ये एक ही पॉज निकला है, स्क्रू है इस तरह से। ये हमारी कैबिनेट में लगेंगे, और ये हमारे 3 पंख है। फिलहाल तो आज वीडियो अनबॉक्सिंग का ही आपको, और थोड़े दिन में आपको पीसी बिल्ड की भी आएगी वीडियो। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, और आपको जो चाहिए तो कमेंट में बता दो मुझे, मैं आपको इसका लिंक भेज दूँगा। और मैंने तो अमेज़ॉन से मंगवाए हैं, मिल जाएंगे आपको। थैंक्स फॉर वॉचिंग, और बस आज के लिए इतना ही। बाय बाय।